अच्छी बीवी मिलना दुनिया की सबसे बड़ी बोलत है अच्छी बीवी जो आपको ही नहीं समझती है आपके पूरे परिवार को समझती है कभी कभी जुल्म भी सहती है सब्र भी करती है लेकिन परिवार को भी छड़ने नहीं देती अकेले तो बहुत लड़कियां अपने हसबैंड के साथ रहती हैं लेकिन मैं सलाम करता हूँ ऐसी बेटियों को जो परिवार में रहना पसंद करती हैं जो अपने माँ बाप को छोड़ के तो आती हैं लेकिन आपके माँ बाप में अपने माँ बाप ढूंढती है एंड आपके भाई बहन परेशानियां लेकर आपके पास नहीं आपकी बीवी के पास जाते हैं फिर आपको अपनी बीवी से ये सुनना नहीं पड़ता कि सब आप अपने परिवार के लिए करते हो हमारे लिए कुछ करते ही नहीं परिवारों के बहुत अहम किरदार होते हैं दो तरह के परिवार अपनी बेटियों को ससुराल भेजते हैं एक वो परिवार की बेटा कुछ भी हो जाए किसी से डरना नहीं है हम तेरे साथ हैं एक वो परिवार की बेटे यहाँ पर माँ बाप जो थे वो तेरे अब तक थे अब तेरे माँ बाप वहां तेरा इंतजार कर रहे हैं वही समझना है वहीं सब्र करना है वही घर को बना के रखना है हमारी इज्जत तेरे हाथ है और वो बेटी भी इज्जत को संभालती है कोई फरिश्ता नहीं होता सब इंसान होते हैं सब गलतियां करते हैं लेकिन फिर भी रिश्ते एक साथ बना कर रखती है तो कोई भाई या बेटा शादी के बाद भी मिलकर रहे, मिलकर रहे रहने की की बात बात करे करे कभी साथ ना छोड़ने तो समझ लेना है कि एक बहुत नेक बीबी मिली है घर का जन्नत होने के लिए घर का बड़ा होना गार्डन होना जरूरी नहीं है घर में प्यार होना जरूरी है छोटे बड़े झगड़े झगड़ेलाफ तो हर कहीं होते हैं लेकिन उन झगड़ों को पी परिवार जो आपस में बना के रखते हैं वही असली लोग हैं और उसमें अहम रोल होता है बीवी का সমস্ত সমস্যার সমাধান হইতে হবে চার দেওয়ালের মধ্যে বদ্ধ ধরা যায় থার্ড কোনো পার্টি জানতেও পারবে না দুনিয়ার কেউ চায় না কোন পরিবারের হাজবেন্ড ওয়াইফ একসাথে হ্যাপি এটা হচ্ছে চরম বাস্তবতা কোনো বান্ধবী সে যত দিলে সচ্চা হোক সে চাইবে না তার একটা বান্ধবী জামাই নিয়ে খুব শান্তিতে আছে দেখতেই পারবে না খারাপ কিছু বলবে এমন কিছু বলবে যেটা তার মেটার মানসিকতা নষ্ট করে দেয় কিন্তু দুঃখজনক ব্যাপার হচ্ছে মেটার কাছে তার বান্ধবীর পরামর্শই সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ হাজবেন্ডের পরামর্শকে বাদ দিয়ে আসলে আমি জানি না যে এ থেকে